الحمد لله كفى والصلاة والسلام على من اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم ربيع الأول کے اس مبارک مہینے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ذکر ہوتا ہے اور آپ کا تذکرہ کیوں نہ ہو کہ آپ کے دنیا میں تشریف لانے سے ہی انسانیت کو زندگی ملی, انسانوں کو جینے کا سلیقہ اور قرینہ نصیب ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے اس وقت دنیا کے انسان کیسی بدترین صورتحال سے دوچار تھے, کون سی برائی تھی جو دنیا کے انسانوں میں اس وقت نہ پائی جاتی ہے. ایک تنہا انسان دنیا میں آتا ہے, دنیا کے انسانوں کو برائیوں سے بچنے کی تلقین کرتا ہے, بھلائی اور اچھے کاموں کی طرف بلاتا ہے, اور پھر اس دعوت دین کے راستے میں جو کچھ تکلیف آتی ہے اسے برداشت کرتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ اس عظیم انسان کی برکتوں سے دنیا کے انسانوں میں عظیم الشان انقلاب برپا کرتا ہے. کیسے لوگ تھے وہ, کیسے لوگ تھے جو دنیا کے رہبر اور امام بنے. آپ غور کیجئے کہ پہلے ان کی زندگی کیا تھی, بعد میں ان کی زندگی کیا ہوئی. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض صحابہ ہجرت کر کے حبشہ گئے تھے, وہاں نجاشی نام کا بادشاہ تھا جو انصاف پسند بادشاہ تھا. جب مکہ مکرمہ میں ظلم بہت بڑھ گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ تم ہجرت کر کے حبشہ چلے جاؤ, وہاں ایسا منصف بادشاہ ہے جو تمہارے ساتھ ظلم نہیں ہونے دے گا. صحابہ کرام گئے, انہوں نے حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے, جب یہ لوگ حبشہ پہنچے تو مکہ کے مشرق بھی پیچھے سے پہنچے. بادشاہ سے جا کر کہا کہ یہ ہمارے بھاگے ہوئے غلام ہیں, ان کو ہمارے حوالے کر دیں. بادشاہ نے کہا جب تک ان کی بات نہیں سن لوں گا تمہارے حوالے نہیں کروں گا. چنانچہ صحابہ کرام کو اس نے اپنے دربار میں طلب کیا. بڑے بڑے عیسائی علماء, وہ عیسائی بادشاہ تھا, بڑے بڑے عیسائی علماء دربار میں بلائے گئے. وہ اپنی آسمانی کتاب انجیل ہاتھ میں لے کر بیٹھے. بادشاہ تخت پر جلوہ افروز ہوا اور پھر صحابہ کرام سے اس نے چند سوالات کی. پوری بات نقل کرنا مقصود نہیں, صرف ایک حصہ آپ کو سنانا ہے. حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بادشاہ نجاشی نے پوچھا تم کون لوگ ہو, تمہارے آنے کا مقصد کیا ہے؟ اب حضرت جعفر رضی اللہ عنہ تعارف کرا رہے ہیں, یہ سننے کی چیز ہے. ارشاد فرمایا کنا قوما اہل جاہلیت, بادشاہ سلامت ہم ایک جاہلیت پسند قوم تھے, جہالت اور جاہلیت میں زندگی گزار رہے تھے, ہمیں دین ایمان کا کوئی پتہ نہیں تھا, ہم اخلاق نہیں جانتے تھے, ہم تو گلے گلے تک برائیوں میں ڈوبے ہوئے تھے. نعبد الاصنام, بتوں کی ہم پوجا کرتے تھے, نأکل المیتا, مردار کھا لیتے تھے, نسیء الجوار, پڑوسیوں کے ساتھ برا سلوک کرتے تھے, نأتی الفواحش, بدکاری زناکاری میں مبتلا تھے, شراب پیتے تھے, دنیا جہان کی خرابیاں ہمارے اندر موجود تھی,
रिश्तेदारों के साथ कभी अच्छा बर्ताव नहीं करते थे, लोगों पर जुल्म और ज्यादती करते थे। हमारी जिंदगी ऐसे ही बुराइयों और जाहिलियत में गुजर रही थी कि अचानक हमारे दरमियान अल्लाह का एक पैगंबर आया, नारिफ नसबहु व सिदकहु व अमानतहु व अफाफहु। एक ऐसी शख्सियत जलवागर हुई कि जिनका हसब नसब हम जानते थे, जिनकी सदाकत और अमानत हम जानते थे, जिनकी पाक दामनी और तहारत हम जानते थे। एक ऐसा शख्स हमारे पास आया कि जो अखलाक के कमाल और उरूज को पहुंचा हुआ था, एक ऐसी शख्सियत कि जिसके अंदर कोई ऐब कोई दाग मौजूद नहीं था। उन्होंने तशरीफ लाकर हमें अच्छे अखलाक की तालीम दी, हमें सिखाया कि हमें कैसे जीना है, हमें बताया कि हमें कैसे ज़िंदगी गुजारनी है, बुरी बातों की बुराई हमारे दिल में बिठाई, भले कामों की तरफ हमें रहबत दिलाई। हम उन पर ईमान लाए, हम उनके बताए हुए तरीक़े पर चले। आप गौर कीजिए कि इससे बेहतर उस जाहिलियत की ज़िंदगी का और क्या नक्शा खींचा जा सकता था जो हज़रत जाफ़र तैयार रज़ी अल्लाह अन्हु बयान कर रहे हैं कि हम अखलाक किरदार दीन ईमान कुछ नहीं जानते थे। अल्लाह ने अपना करम किया, हमारे दरमियान एक अजीम पैगंबर भेजा, उनके बताए हुए रास्ते पर हम चल रहे हैं। बादशाह मुतासिर हुआ, उसने पूछा जिस पैगंबर का तुम जिक्र कर रहे हो आसमान से उन पर कोई वही भी उतरती है? तो उन्होंने कहा हाँ उन पर वही आती है, कुरान उतरता है। जहन में रखिएगा कि सवाल करने वाला ईसाई बादशाह है, ईसाईयत पर है, इंजील पर यकीन रखता है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपना पैगंबर मानता है, ईसाई बादशाह है। बड़े बड़े ईसाई उलमा आसमानी किताब खोले हुए बैठे हैं। हजरत जाफर से पूछा तुम्हारे पैगंबर पर कोई वही उतरती है? उन्होंने कहा हाँ कुरान उतरता है। कहा कुछ हिस्सा पढ़कर सुनाओ। हजरत जाफर ने सूरह मरियम की तिलावत की जिसमें हजरत ईसा का हजरत मरियम का तज़किरा है और कैसी जबरदस्त आयतें कुरान की हैं। काफ हा या ऐन साद ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया। फिर आगे तस्करा है हजरत मरियम का, हजरत ईसा की मौजिज़ाना विलादत का। वस्कुर फिल किताबी मरियम इज इंतबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्किया फत्तखज़त मिन दूनिहिम हिजाबा फअरसलना इलैहा रूहना फतमस्सल लहा बशरन सवीया। पढ़ो अल्लाह का पाक कुरान, कैसा जबरदस्त कलाम है। दुनिया में कोई किताब इसके मुकाबले नहीं, दुनिया का कोई कलाम इसके मुकाबले में नहीं आ सकता। 1450 साल से ये पाक कुरान सारी दुनिया में ऐलान करता है कि अगर दुनिया के इंसानों को इस किताब की सच्चाई और सदाकत में कोई शुबा है तो दुनिया के इंसान इस पाक कुरान जैसा कोई कुरान लाकर दिखा दें, इस कलाम जैसा कोई कलाम लाकर दिखा दें जो तासीर कुरान पाक में है दुनिया की किसी किताब में नहीं है। हम आप अक्सर हम में से ऐसे हैं जो कुरान नहीं जानते लेकिन कुरान पढ़ते हैं या दिल से कुरान सुनते हैं तो आंखों से आंसू रवा हो जाते हैं। ये तासीर किस चीज़ की है? इस कलाम से बढ़कर पुरतासीर कलाम कायनात में और कौन सा होगा कि ऐसे लोग जो इसको समझते भी नहीं हैं उनके दिल भी इसके आगे झुक जाते हैं, मुतासिर हो जाते हैं। तो जब उन्होंने कुरान पाक की आयतें पढ़कर सुनाई भरे दरबार में, आप सीरत की किताबें उठा कर देखिए, वो ईसाई बादशाह आंसुओं से रो पड़ा, इतना रोया कि उसकी दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई। वो जो उलमा बैठे हुए थे ईसाई उलमा वो रो पड़े, उनके आंसू इंजील पर गिरते थे। जब तिलावत मुकम्मल हुई बादशाह अपने तख्त से नीचे उतर आया और उसने जमीन से एक तिनका उठाया और कहने लगा कसम खुदा की जो कलाम ईसा अलैहिस्सलाम पर उतरा और ये जो तुमने कलाम सुनाया है इन दोनों में इस तिनके के बराबर भी कोई फर्क नहीं, दोनों एक ही जगह से आए हुए कलाम है। अल्लाह ही ने दोनों किताबें उतारी हैं, इंजील भी अल्लाह ने उतारी है
और ये पाक कुरान भी अल्लाह उतार रहा है। नजाशी बादशाह कुरान की आयतें सुनकर दिल मुतासिर हो गया। आप पढ़ें सातवें पारे के बिल्कुल शुरू में आयत है, वइजा समिउ मा उनज़िला इला रसूली तरा अयुनहुम तफीज़ु मिन अद-दम्इ मिम्मा अरफू मिन अल-हक़। इन्हीं का तज़किरा है, सातवें पारे की पहली आयत है कि जब कुरान ये लोग सुनते हैं तो तुम देखोगे कि उनकी आंखों से आंसू बह पड़ते हैं। मिम्मा अरफू मिन अल-हक़, इस वजह से कि हक और हक्कानियत को उन्होंने पहचान लिया, समझ गए कि ये अल्लाह का कलाम है, समझ गए कि ये अल्लाह की किताब है, ये कहीं और से नहीं आई है, ये किसी का बनाया हुआ कलाम नहीं है, ये किसी की तसनीफ की हुई किताब नहीं है, ये अल्लाह का उतारा हुआ कलाम है। आप पढ़िए कुरान में, वमा हुआ भी कौली शायर, कहा गया कसम खाकर जिन चीजों को तुम देखते हो जिनको तुम नहीं देख पाते हो उन सारी चीजों की कसम, ये कुरान किसी शायर की शायरी नहीं है, ये किसी काहिन की कहानत नहीं है, ये किसी जादूगर की जादूगरी नहीं है, तंजीलुम मिन रब्बिल आलमीन, ये तो जबरदस्त अल्लाह का उतारा हुआ कलाम है, ये अल्लाह ने उतारा है। और इस कलाम के लिए हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक सीना चुना गया, उस मुबारक दिल पर कुरान पाक का नुजूल हुआ। नजल भी रूहुल अमीन अला कल्बिका लितकून मिनल मुनज़िरीन, ये कुरान रूहुल अमीन लेकर आ रहे हैं यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम, और आपके मुबारक दिल पर यह कुरान उतारा जा रहा है। तो मेरे भाइयों आप गौर कीजिए कि जिस दौर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए वो कैसा पुराशोक दौर था, बुराइयां हर तरफ फैली हुई थी, आपने दुनिया में तशरीफ लाकर उन सारी बुराइयों का खात्मा फरमाया, आपने इंसानों को बताया तुम्हें किस तरह जीना है, तुम्हें किस तरह जिंदगी गुजारनी है, उसकी जिंदगी ने जिंदगी को जिंदगी बख्शी, गुलों को रंग महरो माह को ताबिंदगी बख्शी, उसे शम्सुज़्ज़ुहा कहिए उसे बदरुद्दुजा कहिए, उसकी शरीयत का अदब माने है क्या कहिए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिसकती हुई इंसानियत को दोबारा जिंदगी अता की, आपने अखलाक और किरदार की तालीम सारी दुनिया में आम फरमाई, एक बेहतरीन मुआशरा आपने तैयार करके दुनिया के इंसानों को दिखाया, सारी दुनिया के मसाइल का सारी इंसानियत के दुखों का हल और मुदावा आपने पेश किया। आज भी आपको सीरत का यही हिस्सा आपको आज मैं सुनाना चाहता था कि आज भी दुनिया जिन मसाइल से दोचार है, जिन मुश्किलात से दोचार है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1450 साल पहले उनका हल बयान फरमाया। आज दुनिया माशी बुहरान का शिकार हो रही है, आप देखेंगे खबर आती है फला मुल्क की मईशत डूब रही है, फला मुल्क तबाही के दहाने तक पहुंच चुका है, फला मुल्क कर्जों में डूब चुका है, हमारे मुल्क पर करोड़ों डॉलर का कर्ज है, हमारे मुल्क पर, हमारे पड़ोस का मुल्क है वो कर्जों के बोझ तले दबा जा रहा है, मईशत चकना चूर हुई जा रही है। आप देखें ये जो G20 अभी हुआ है इसकी बुनियाद कैसे पड़ी, दुनिया में सख्त तरीन माशी बहरान पैदा हुआ था, यहां तक कि अमेरिका की मईशत भी डूबने लगी, और उस वक्त लोगों ने यह महसूस किया कि जब तक मुल्कों का कोई एक मुत्तहदा प्लेटफॉर्म नहीं बनाया जाएगा, ये जो क्राइसिस आया हुआ है, ये जो बहरान आया हुआ है, ये नहीं खत्म हो सकेगा। चुनांचे कई मुल्कों ने मिलकर एक अपना प्लेटफॉर्म बनाया, पहले 6 मुल्क थे, फिर 7 मुल्क हुए, फिर और तौसी की गई, 20 मुल्कों को उसमें शामिल किया गया। इसकी बुनियाद कब पड़ी, जब शदीद तरीन माशी बहरान दुनिया में आया, बड़े बड़े मुल्क तबाही के दहाने पर पहुंच गए, ये माशी बहरान था, इक्तिसादी बहरान था। आप गौर कीजिए कि ये बहरान दुनिया में क्यों आते रहे हैं और आज भी दुनिया में ये माशी बहरान क्यों आ रहे हैं और इसका हल क्या है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1450 साल पहले कहा था कि देखो जो निजाम भी सूद पर कायम किया जाएगा वो निजाम बिलाखिर तबाह होकर रहेगा। अगर तुम अपनी मईशत की बुनियाद सूदी निजाम पर रखोगे, सूदी लेन देन पर रखोगे, कभी तुम पनप नहीं सकोगे।
कुरान में ऐलान किया गया, यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह ताला सूद को मिटाता है, सदकात को बढ़ाता है। सूदी निजाम का अंजाम बिल आखिर तबाह हो जाना है। ये जो दुनिया में माशी बहरान पैदा हो रहा है, ये सिर्फ सूदी निजाम की वजह से है। ये सूदी निजाम वो है जो गरीबों का खून चूसता है, जो गरीबों को और ज्यादा गरीब बनाता है। ये सूदी निजाम वो है जो इंसान को भेड़िया बना देता है। ये सूदी निजाम वो है, ये सूदी निजाम ऐसा है गोया के एक इंसान गरीबों मिस्कीनों फकीरों मुलाजमत करने वालों और सख्त तरीन मजदूरी करके अपना माश कमाने वालों की रगों में दौड़ने वाला खून चूस कर सूदी निजाम चलाने वाला उसको पीकर गुजर बसर करता है। ये सूदी निजाम का महसल और खुलासा है। इसीलिए हुजूर ने ऐलान किया था कि सूदी निजाम हरगिज इख्तियार न करना। आपने ऐलान किया कि सूद के 60 से कुछ ऊपर हिस्से हैं, उनमें से अदना शोबा सूद का यह है कि कोई अपनी सगी माँ के साथ जिनाकारी करे। इतने सख्त अल्फाज आपने इरशाद करना, क्यों? ताकि सूदी निजाम से लोग अपने आप को बचा सके। ये जो आज हमारे मुसलमान भाई भी दौड़े चले जा रहे हैं, सूद ले रहे हैं, सूद दे रहे हैं, अपनी हैसियत से बढ़कर कारखाने बनाते हैं, फिर सूदी लेन देन में मुब्तला होते हैं, उसके बाद फिर जब नहुसत आती है मारे मारे फिरते हैं, करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान उठाते हैं। ये किस वजह से कि अगर हम रहमत आलम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से अपने आप को अलग करेंगे, दुनिया में कभी चैन सुकून की जिंदगी नहीं गुजार सकेंगे। फर्द को तो जाने दीजिए, हुकूमतें तबाह हो जाएंगी, मुल्क तबाह हो जाएंगे। सूदी निजाम की वजह से आसमानों तक पहुंचा हुआ इक्तिसादी निजाम भी जमीन पर गिर पड़ेगा। यमहकुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदकात, अल्लाह सूद के निजाम को मिटाता है और सदकात के निजाम को बढ़ाता है। खैरात देने वालों की अल्लाह मदद करेगा, गरीबों की इमदाद करने वालों की अल्लाह मदद करेगा। आप गौर कीजिए कि दुनिया आज जिस मुश्किल से दो चार है, दुनिया के मुख्तलिफ कौमें आज जिस दुश्वारी से गुजर रही है, दुनिया के मुख्तलिफ मुल्क जिस माशी बहरान का आज जिस माशी बहरान से आज जूझ रहे हैं, क्या हमारे आका की सीरत तय्यबा में उसका हल मौजूद नहीं है? क्या हुजूर ने आज से 1400 साल पहले नहीं बता दिया कि इस बुरी नहुसत की वजह से तुम गर्क हो जाओगे, डूब जाओगे? जो माशी और इक्तिसादी बहरान है उसका हल सिर्फ यही है कि गैर सूदी निजाम कायम किया जाए। आप देखें मुसलमानों ने कितनी बड़ी बड़ी सल्तनतें कायम की। सल्तनत उस्मानिया 500 साल से ज्यादा अरसे तक कायम रही, दुनिया के बहुत बड़े हिस्से पर उसकी हुकूमत थी। गैर सूदी निजाम के जरिए इतनी बड़ी सल्तनत चली, कभी कोई माशी बहरान नहीं आया। क्यों? इसलिए कि सूदी निजाम से अलग जो माशी निजाम कायम किया जाएगा अल्लाह उसमें बरकत अता करेगा, और जिस निजाम की बुनियाद सूद पर रखी जाएगी, जैसा कि आज दुनिया में निजाम है, तो वो निजाम चल नहीं पाएगा, वो निजाम लगड़ा और लूला होगा। बजाहिर हम देखेंगे कि वो ऊपर उठता है लेकिन बिल आखिर वो जमीन बोस हो जाएगा। इसी तरह आप देखें कि आज दुनिया बदअमनी और फसाद की वजह से किस कदर दुश्वारी महसूस कर रही है। जराइम है, परेशानियां हैं, लोगों की जानें महफूज नहीं, इज्जतें महफूज नहीं। आप देखिए कि हुजूर से बढ़कर इस मुश्किल का हल कोई नहीं बता सकता। आपकी सीरत की तरफ रुजू कीजिए। आपने एक मुआशरा कायम किया था, वो मुआशरा ऐसे लोगों की मौजूदगी में था जो जाहिलियत के जमाने में जराइम का इर्तिकाब करते थे, लेकिन जब हुजूर ने उनकी तरबियत फरमाई तो आप देखिए कैसे बेहतरीन लोग तैयार हुए। वही लोग जो जिनाकारी के रास्ते पर थे, क्या वो पाक दामनी के उरूज को नहीं पहुंचे? आप गौर कीजिए कि एक औरत से उस माशरे में एक खातून से गुनाह हो जाता है, वो हुजूर की खिदमत में आकर कहती है कि मुझसे जिनाकारी हो गई, मुझ पर हद जारी कर दीजिए। आप समझते हैं हद जारी करने का मतलब? यानी ये कि पत्थर मार मार कर मुझको संसार कर दीजिए, मुझको हलाक कर दीजिए। आकर वो गुजारिश कर रही है, हुजूर कह रहे हैं हो सकता है तुमसे कोई और गुना हुआ हो। उसने कहा नहीं, मुझसे यही गुना हुआ है और इसकी वजह से मुझको हमल है। हुजूर ने फरमाया तब तो हम तुम पर हद जारी नहीं कर सकते, जाओ वापस, जब बच्चा पैदा होगा तब आना।
बच्चा पैदा हुआ, आप गौर कीजिए उस औरत के ईमानी जज्बे को देखिए, उस तरबियत का कमाल देखिए जो हुजूर की तरबियत थी। वो फिर आई अपने बच्चे को लेकर, कोई पुलिस नहीं, कोई फौज नहीं, कोई निगरानी करने वाला नहीं, कोई गुनाह का गवाह नहीं, लेकिन वो फिर आती है और कहती है अल्लाह के रसूल ये बच्चा पैदा हो गया, अब आप मुझको पाक कर दीजिए, मुझको संसार कर दीजिए। हुजूर कहते हैं अभी इस बच्चे को तुम्हारी जरूरत है, ले जाओ दूध पिलाओ इसको, जब खाने लगेगा तब आना। फिर गई, अब आप सोचिए साल दो साल के बाद आई होगी, बच्चे को लेकर आई, बच्चे के हाथ में रोटी का एक टुकड़ा दिया, हुजूर के सामने कहा अपने बच्चे से कि तुम इसको खा कर दिखाओ, हुजूर को खा कर दिखाओ। उस बच्चे ने वो बच्चा रोटी खा रहा है। आप सोचिए एक माँ की ममता क्या होती है, एक माँ अगर अपने बच्चे अपनी जान की परवाह न करे तब भी अपने बच्चे के लिए जीना चाहती है। इतना छोटा बच्चा है, उसको रोटी हाथ में पकड़ा कर कहती है कि रोटी खाकर दिखाओ, जान रही है कि मुझको हलाक कर दिया जाएगा, संसार कर दिया जाएगा, लेकिन कह रही है हुजूर अब ये रोटी खाने वाला हो गया, मुझको पाक कर दीजिए। हुजूर ने उसके बाद उन पर हज जारी करवाई, उनको पत्थर से संसार किया गया। अब गौर कीजिए कि वो इस जज्बे के साथ अपने ऊपर सजा जारी करवाती है। जिस वक्त सजा दी जा रही थी, खून के कुछ कतरे एक सहाबी के कपड़े पर पड़ गए, एक सख्त जुमला उनकी जुबान से निकल गया। हुजूर ने सुन लिया, आप नाराज हुए, फरमाया ऐसा न कहो, इस खातून ने ऐसी तौबा की है कि अगर मदीने वालों पर फैला दी जाएगी तो सारे मदीने वालों की मगफरत हो जाएगी। यह जुमला आपने इरशाद फरमाया कि इसने ऐसी तौबा की है, अगर सारे मदीने वालों पर फैला दी जाएगी मदीने वालों की बख्शिश हो जाएगी। आप सोचिए कि हुजूर ने कैसा खौफ खुदा दिल में पैदा किया, आपने बुराइयों के खिलाफ कैसा इंकलाबी काम करके दिखाया। है दुनिया में कोई मुआशरा जिसमें यह सूरत हाल हो कि खातून आकर अपने जुर्म का एतराफ करे, खुद कहे मुझको पाक कर दीजिए। यह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कारनामा है, आपकी सीरत का वो हिस्सा है जो दुनिया में कहीं मौजूद नहीं। हमारी खुशकिस्मती है हम उस पैगंबर के मानने वाले हैं जिसने दुनिया में वो सालेह इंकलाब बर्पा किया कि उस इंकलाब की कोई दूसरी मिसाल मौजूद नहीं। आज भी अगर दुनिया बदअमनी और शर और फसाद से नजात पा सकती है तो सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक। अगर हल कहीं है इंसानियत के दुखों और उसके जख्मों का मरहम कहीं है तो वो सिर्फ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्ताने पर है, हुजूर की तालीमात में है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, आपको सारे जहान वालों के लिए बाइस रहमत बनाकर भेजा गया। आपकी जात सारी दुनिया के लिए, सारी इंसानियत के लिए रहमत है। अगर इंसानियत को कहीं पना मिल सकती है वो सिर्फ हुजूर का पाकीजा दामन है। अगर दुनिया को कहीं अमन अमान नसीब हो सकता है वो सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का किला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ इरशाद फरमाया है वो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, सारी दुनिया के इंसानों के लिए नजात का, हिदायत का, दुनिया और आखिरत की कामयाबी का जरिया है। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या, लौह कलम तेरे हैं। वाखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।